जिस घर में दिन रात किसी की चुगली हो, जिस घर में दिन रात किसी की बुराई हो, जिस घर में दिन रात किसी के लिए विश्वासघात का जाल बिछा रहे हैं, जिस घर में किसी को नीचा गिराया जा रहा है, जिस घर में किसी के प्रति भेदभाव है, इतने सारे कर्म करते हुए वो इंसान कहता है कि भगवान, ना जाने हम क्यों परेशान है, तेरा तुझको अर्पण है, तेरा पाप तुझको ही अर्पण है। जो करेगा वो भरेगा। लेकिन मूर्ख व्यक्ति कभी नहीं समझेगा कि मुझे किस बात की सजा मिल रही है। निंदा मत करो, जलन मत रखो, घमंड मत करो, लोगों को दुख मत दो, संसार में जियो और जीने दो।